सभी शहरवासियों को हनुमान जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। प्रकाश जोशी। मैं भुवनेश्वर पाठक, बजरंग दल संयोजक पुष्कर, सभी क्षेत्रवासियों को हनुमान जन्मोत्सव की शुभकामनाएं बधाई देता हूं। हनुमान जी महाराज आपके घर परिवार में सुख शांति बनाए रखें और रोग मुक्त रखें। जय श्री राम। नमस्कार, जय श्री राम, जय माँ भवानी। नाम रणजीत सिंह पवार, स्वाभिमानी रावत राजपूत संस्था जिला अध्यक्ष अजमेर। और सभी देशवासियों को श्री हनुमान जी महाराज की जन्म उत्सव की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। और सभी देशवासियों से अपील है कि अपने स्तर पे भगवान हनुमान जी की धूमधाम से अपनी जन्म उत्सव मनावें। और सभी को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं, अभिनंदन। जय श्री राम, जय माँ भवानी। और सभी को बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए हनुमान जी महाराज की जयंती पे, क्योंकि हनुमान जी महाराज एक ऐसे देवता है जो अमर है और तीनों लोक के रक्षक है। और हमारे हर कार्य, हर विधन के अंदर श्री बालाजी महाराज का योगदान रहता है। जय श्री राम, जय श्री बजरंगबली। नमस्कार, मैं मधु न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। थाना क्षेत्र में भोजनशाला में स्थित गैस गोदाम में बीती रात शॉर्ट सर्किट से लगी आग। अक्षन जी की कोठी के पास भोजनशाला स्थित गैस गोदाम में बीती रात शॉर्ट सर्किट से लगी आग। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंचे गोदाम मालिक और अग्निशमन वाहन ने आग पर काबू। ये गैस भट्टी और चूल्हे, गैस स्टोव्स वगैरह है, एलपीजी स्टोव्स वगैरह जो गत्ते की पैकिंग में आते हैं, उन गत्तों में शायद शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी है। अब ये सुबह होने पे मालूम चलेगा किस वजह से हुआ है। अभी फिलहाल ये अभी 8:30-9 बजे के आसपास की बात है। हम दुकान मंगल करके 8:30 बजे चले गए थे। 9 बजे हमारे पड़ोसी हैं जिनसे अच्छा व्यवहार है, इन्होंने फ़ोन किया। उन्होंने बताया कि भैया आग लगी हुई है, तो मैं भागता हुआ आया। फिर खोल के दरवाज़ा खोल के, जब तक मेरे पास में गैस बुझाने के सिलेंडर्स थे उससे काम किया, जब तक अग्निशमन वाहन आ गया था तो उन्होंने अपना काम किया और तरीके से अभी मेरे ख्याल में पूरी बुझ चुकी है। फिर भी थोड़ी देर रुक कर देखते हैं, क्योंकि गत्ते हैं, कार्टून्स है, तो कार्टून में रह के शायद आग लग रही है। कुछ नहीं, अभी रात को तो क्या पता चल सकता है क्या कारण होगा भैया। अब ये तो देखने पर मालूम चलेगा ना भैया। शॉर्ट सर्किट ये 8:30 बजे भाई दुकान मंगल करके गए, उसके बाद में एक बल्ब जलता है अंदर, तो हो सकता है उसकी वजह से हुआ। आपके हिसाब से लगभग कितना अंदाजा, कितने का भैया? अभी रात को तो कुछ पता ही नहीं चलता है, अभी तो देखा ही नहीं, अंधेरे में क्या आइडिया लगाएंगे। सुबह होगा ये सब। ठीक, आपका नाम? रोहित जैन मेरा नाम है। श्री मातुश्री सप्लायर्स के नाम से मेरी ये शॉप है। ओके, थैंक यू जी। सर, क्या सूचना मिली थी, कहाँ आग लगी है? अभी थाने पर पब्लिक द्वारा सूचना मिली थी कि भोजनशाला सेठ भागचंद जी कोठी है, गैस गोदाम में आग लगी हुई है अज्ञात कारणों से, जहां पर मौके पर स्थानीय लोग हैं और गैस गोदाम के मालिक है। नहीं है वो चूल्हे और भट्टी का है। आपसे बात कर लेंगे। जो गैस चूल्हे का काम होता है उसके मालिक हैं मौके पर रोहित जैन जी, जो पालविचरा के निवासी हैं और 8-10 साल से यहाँ काम कर रहे हैं। दुकान और गोदाम दोनों ही हैं। शॉर्ट सर्किट के कारण आग लगना पाया गया और अग्निशमन की गाड़ी है मौके पर, जिसके कारण आग पर काबू पाया गया। किसी प्रकार की कोई जनहानि नहीं हुई है। कितने का माल का नुकसान हुआ होगा तकरीबन? ये अभी रात को कौन हिसाब लगाएगा? अभी ये तो मालिक बताएंगे क्या है। किसी प्रकार की जनहानि नहीं है और आग पर काबू पा लिया है। किसी प्रकार की कोई जनहानि नहीं है। ओम प्रकाश, हेड कांस्टेबल, पुलिस थाना गंजा डिवीजन। जन्म उत्सव आज धूमधाम से मनाया गया। विशेष पूजा अर्चना की गई और केक काटा गया। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के ओम भक्त महाबली पवन पुत्र हनुमान जी का जन्मोत्सव आज धूमधाम से मनाया गया। जिले भर के अनेक मंदिर हनुमान पर विशेष पूजा अर्चना की गई। इस मौके पर अजमेर शहर के अनेक हनुमान मंदिरों पर कार्यक्रम आयोजित किए
रामचंद्र भगवान की जय हो, हनुमान जी महाराज की जय हो, बोले बालाजी महाराज की जय हो। जय श्री राम। आरती इधर है। बुला लेना, प्रसाद ले जाना। जीवन बल पावे चारों जुग पर काम तुम्हारा है प्रसिद्ध जगत उजियारा साधु संत के दाता असवर दीन जानकी माता राम रसायन तुम्हारे पासा सदा रहो रघुपति के दासा अंतकाल रघुवर पुर जाहि जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई और देवता करीब 150 वर्ष पुराना मंदिर है। आज़ादी के पहले का मंदिर है और हमारे जो पूर्वज थे परदादा जी वो यहाँ पीछे ही रहते थे मंदिर के और वो तब से सेवा पूजा चली आ रही है। और अभी आज भगवान का जन्मोत्सव मनाया जा रहा है। कल अपन ने यहाँ पे जागरण किया था। हर वर्ष जागरण होता है। अभी आरती हुई है 12 बजे और प्रसाद वितरण चल रहा है और शाम को भी प्रसाद वितरण चलता रहेगा। श्रद्धालु आ रहे हैं, दर्शन कर रहे हैं। जी मंदिर कितना प्राचीन मंदिर है ये? करीब 350 वर्ष पुराना मंदिर है ये। आज़ादी के पहले का है और आगरा गेट पर स्थित है और सभी श्रद्धालु यहाँ पे आते हैं और अपनी श्रद्धा के अनुसार पूजा पाठ करते हैं। आपका नाम? जयंत कुमार शर्मा, सेवक, आगरा गेट हनुमान जी का मंदिर, अजमेर। रामगंज थाना क्षेत्र में मोटरसाइकिल चोरी का मामला दर्ज, पुलिस कर रही है जांच। मोटरसाइकिल चोरी का मामला दर्ज कर जांच शुरू की है। थाना पुलिस के मुताबिक खानपुरा के निकट सुंदर नगर में रहने वाले शुभम ने इस आशय की रिपोर्ट दर्ज करवाई कि वह सब्जी मंडी सब्जी खरीदने गया था। इस दौरान उसने जी सर, क्या मामला, किसने चोरी की रिपोर्ट दर्ज कराई? कल दिनांक 14/4/2022 को पंजाबी शुभम का पुत्र बंधु का निवासी मेरा बाल स्कूल के पास सुंदरनगर खानपुरा रोड अजमेर में उपस्थित थाना उपरी की रिपोर्ट इस आशय पेश की कि मैं सब्जी मंडी में सब्जी खरीदने के लिए गया था। मेरे साथ मेरे पास मेरी मोटरसाइकिल RJ01 KS 9274 अजमेर नगर निगम की साधारण सभा इस बार हंगामेदार होने के आसार। बीजेपी का बोर्ड और बीजेपी के महापौर हमको किसी के झांसे में नहीं आना है। कोई व्यक्ति, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लोग तो चाहेंगे कि हम 18 को बिठा ले उधर ले जाके बीजेपी में, तो आखिर शहर की जनता और यहाँ पर कांग्रेस का काम क्या? यदि हम वहाँ पर दमदारी के साथ हमारी आवाज जी बहुत बढ़िया और बहुत बढ़िया 18 लोग वो थे और 12 लोग हम मनोनीत होके और आए इस जीसी में। पिछली बार हमारे मनोनीत पार्षद नहीं थे तो हम
मनोहर गार्डन में कांग्रेसी पार्षद और जो कांग्रेस के समर्थक पार्षद निर्दलीय उन सब की मीटिंग हुई है और जो मनोनीत पार्षद थे हमारे 12 सभी लोग यहाँ पर उपस्थित हुए और विशेष रूप से इस मुद्दे पे बात हुई कि शहर के विकास को लेकर के जो अभी जीसी 21 तारीख को होने जा रही है, लंबे अंतराल के बाद में पिछले 1 साल में हमारा बोर्ड बनने के बाद में पहली बार कोई जीसी हो रही है। केवल बजट पे एक बार जीसी हुई थी जब हमारा बोर्ड बना था और उसके बाद में इस जीसी में कोई भी ऐसे प्रस्ताव शामिल नहीं किए गए, नहीं तो कोई विकास के प्रस्ताव शामिल किए गए। और जो भाजपा का भले ही बोर्ड हो अजमेर के अंदर, लेकिन इनकी जो मनमानी है और जो जनता से जुड़े हुए जो रोजमर्रा के कार्य है, यदि वही प्रस्ताव ये आज सभी पार्षदों कांग्रेस पार्षदों की मीटिंग मनोहर गार्डन में रखी है। इसके अंदर जो प्रस्ताव जो एजेंडा हमारे पास आया है, मात्र 3 दिन हमारे पास हाथ में आए हुए हुए हैं। इसके अंदर प्रस्ताव लिए हैं, जनहित का एक भी प्रस्ताव नहीं है, इसके अंदर विकास कार्य का एक प्रस्ताव नहीं है। जो उसने प्रस्ताव लिए हैं 2 के अलावा एक अम्बेडकर जी स्कूल के लिए है और एक फायसा बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज़ एक्सप्रेस आवाज़, आपकी यूट्यूब न्यूज़ चैनल।